दोस्तों, कछुओं से कुछ सीखो। वो ज़रूर धीरे चलते हैं लेकिन रुकते नहीं हैं। उनका ऊपर का जो सेल है वो इतना मजबूत होता है कि वो कौन सी भी मुसीबत में गिरे या पड़े, कुछ भी उनका हालत ख़राब नहीं होता है। वो हर परिस्थिति में चलते रहते हैं, रुकते कभी भी नहीं हैं। उनको जल्दी भी नहीं है कब जाके किनारे में पहुँचेंगे। उनका जो बेहतरीन पार्ट है वो पेशेंस है। पेशेंस के साथ वो चलते रहते हैं, रुकना नहीं है। किनारा का भी पता नहीं है कब किनारा जाके मिलेगा। इसलिए हमारा लाइफ भी वैसा है, हमको भी काम करना है, रुकना नहीं है। विदाउट रिजल्ट वी हैव टू वर्क करना है, और कब किनारा मिलेगा उसी को पता भी नहीं चलना चाहिए। जब किनारा मिलेगा आपको खुद का खुद पता चल जाएगा। इसलिए वर्क हार्ड like the turtle, slow and steady wins the race। जय जगन्नाथ।